सो हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल। माई सेल्फ गौरव त्रिपाठी एंड मैं खुद मैंने भी अप्लाई किया है BSF SCM के लिए और प्रिपरेशन चल रही है, साथ ही साथ टाइपिंग के प्रैक्टिस चल रही है। सो टुडे आई एम गोना टेस्ट माय लाइव टेस्ट टाइपिंग टेस्ट। सो लेट्स चेक इट, क्या स्पीड आ रही है मेरी। और हाँ, मैं बिना बैक स्पेस यूज़ किए टाइपिंग करूँगा तो मे बी एक्यूरेसी इतनी अच्छी ना आए। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। समवन सजेस्टेड मी कि कभी भी टाइपिंग की जब शुरुआत करो तो बहुत धीमे करो। टाइपिंग की शुरुआत बहुत मैटर करती है टाइपिंग के लिए। अदरवाइज़ अगर आपका पहले ही स्पीड के चक्कर में आपकी गलतियां 2-4 निकल गई तो बहुत लास्ट में दिक्कत होने वाली है। सो बेसिकली आप कोशिश करें कि टाइपिंग की जब शुरुआत हो तो जितना धीमे हो पाए उतना ही धीमे चले। ये मेरा पर्सनल फीडबैक भी है और मैं इसको अप्लाई भी करता हूँ कि स्टार्टिंग जब मैं करता हूँ तो मैं बहुत धीमे चलने की प्रयास करता हूँ और थोड़ी गलतियाँ हो जाए तो भी मैं बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होता, क्योंकि मुझे पता है कि मैं लास्ट में अच्छी स्पीड के साथ में खींच लूँगा। एक बार जब रिदम बन जाता है तो फिर इतनी दिक्कत नहीं होती है। स्टार्ट करने में सारी दिक्कत होती है कि कैसे, मतलब यू नो दैट काफ़ी दिक्कत फेस करनी पड़ती है जब स्टार्ट करो तो। हालांकि जब एक बार रिदम बन गया तो फिर कोई दिक्कत नहीं होती। एक चीज़ और है जो कि बहुत इम्पोर्टेंट मंत्र कह लो आप, कि टाइपिंग के टाइम ना जितना हो सके सारा फोकस सिर्फ टाइपिंग पे हो। मतलब आसपास डिस्ट्रैक्ट करने वाली एक छोटी से छोटी चीज़ भी ना हो। हालांकि मेरे सामने तो वीडियो चल रहा है तो मैं डिस्ट्रैक्ट हो रहा हूँ, आई नो दैट, बट मैं सिर्फ बताने के लिए आज कर रहा हूँ ऐसा। लेकिन हाँ, मैंने देखा है कि बहुत फ़र्क पड़ता है इसका। सामने आसपास कोई चीज़ ना हो तो डिस्ट्रैक्ट करने वाली तो स्पीड काफ़ी अच्छी आती है। और अगर कोई छोटी मोटी चीज़ भी हो तो मतलब जो हमारा ध्यान किसी तरफ खींचे, थोड़ा बहुत भी खींचे, तो गलतियों के चांसेस बढ़ जाते हैं। और जब गलतियों के चांसेस बढ़ते हैं तो फिर स्पीड अपने आप डाउन हो जाती है। सो आप ट्राई करें कि आसपास कोई ऐसी चीज़ ना हो जो डिस्ट्रैक्ट करे और सारा फोकस वर्ड्स पे हो। सो अभी टाइपिंग मैंने की और ये अभी लाइव देखते हैं मेरी स्पीड कितनी है। 36 वर्ड 44 मिनट या 30 वर्ड्स पर मिनट या 35 वर्ड्स पर मिनट, यही है। दो तरह स्पीड दिखाती है, होती है नेट, ये फर्स्ट मेथड 1 स्पीड होती है, ये 1 वर्ड इजकल टू 5 कैरेक्टर, और दूसरी होती है मेथड 2 1 वर्ड इजकल टू ग्रुप ऑफ लेटर सेपरेट बाय स्पेस। दो तरह से स्पीड कैलकुलेट की जाती है सॉरी। एक में 36 44 आ रहा है और दूसरे में 33 और 35। मैटर ये बहुत ज़्यादा करता है। 1 वर्ड इजकल टू ग्रुप ऑफ लेटर सेपरेट बाय स्पेस, ये जो मेथड 2 है ये बहुत ज़्यादा मैटर करता है। इसमें 30-35 वर्ड आ रहे हैं। एंड बैक स्पेस देखिए, मैंने 0 टाइम यूज़ किया, कुछ भी यूज़ नहीं किया। बट हाँ, एक चीज़ है कि एक्यूरेसी मेरी बहुत अच्छी नहीं आई है, मुझे पता है बहुत बुरी एक्यूरेसी है। 15 गलतियाँ की, जो कि अमूमन करता नहीं हूँ, क्योंकि अभी वीडियो शूट कर रहा था, लाइव कर रहा था, तो थोड़ी बहुत चीज़ें बात करने के टाइम में मिस्टेक हो जाती हैं। आई होप यू डोंट माइंड। सो सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।